Right. So what we've been doing is last time around we started the topic of 2 degrees of freedom systems, or is topic, and there what we did previously was कि हमने equation of motion को थोड़ा सा देखा था, ठीक है? तो today what we want to do is we want to जी somebody wants to say something. अफ़ाम, आप कुछ कहना चाहते हैं? Okay, fine. तो if you रिमेंबर कि हम पिछली क्लास के अंदर इस टॉपिक को जब शुरू किया था, तब वी ओनली डेवलप्ड द इक्वेशंस ऑफ मोशंस ऑफ टू टाइप्स ऑफ सिस्टम्स. एक बहुत सिंपल स्प्रिंग मास टेंपर सिस्टम था और एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम था जिसके अंदर वी हैड टू एक्चुअली एम्प्लॉय द वर्चुअल प्रिंसिपल एंड फाइंड आउट द इक्वेशन. टुडे व्हाट वी वांट टू डू इज वी वांट टू एक्चुअली गो अहेड एंड सॉल्व द इक्वेशंस ऑफ मोशन ऑफ टू डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम्स एंड सी के what would be the solution x1 of t and x2 of t if I have more than one mass, to kis tarike se nikal raha ho, right? So I'll just quickly skim through what we have already done so far and then we'll continue forward. Hum logo ne basic introduction wali cheeze ki thi, then we talked about this system. Iski humne equation dekhi thi. This is a very simple system, Newton's law se solve ho sakta hai. What we found out that the equations are coupled, which means ki इक्वेशंस के अंदर दूसरी डिग्री ऑफ फ्रीडम भी आ रही होती है. फॉर एग्जांपल, अगर x1 डबल डॉट के साथ इक्वेशन चल रही है, एक्सेलरेशन टर्म अगर x1 की है तो उसमें x2 की टर्म भी एग्जिस्ट कर रही है, x2 डॉट भी एग्जिस्ट कर रही है. सेम थिंग, अगर आपके पास x2 डॉट डबल डॉट की इक्वेशन चल रही है, उसके अंदर x1 भी आ रहा है, x1 डॉट भी आ रहा है. दीज आर कपल्ड इक्वेशन व्हिच नीड टू बी सॉल्व टुगेदर. We found out the equations and we said that we can write the equation in the form of the matrix. इसके अंदर आपके पास mass matrix, damping matrix, stiffness matrix आ रहा होता है. And these are the matrix, ठीक है? And these matrix are actually symmetric as well, ठीक है? इसका मतलब कि इनका transpose इनके equivalent होता है. फिर these are the solution vectors. तो आपके पास displacement का vector है, velocity का vector है, acceleration का vector है. And then you have an applied force vector which may or may not exist depending on the case you have. So, if free vibration ka, case, then you have a force vector zero. Hoga. Then we talk. Then we looked at this example, and we solved it from our hands. The result is still not here. I'll add this before I upload this topic. Okay. So, in this question, we employed the principle of virtual work to find the equations, and then we also कन्वर्ट कर दिया था इन टू द मेट्रिक्स इक्वेशंस. नाउ व्हाट वी वांट टू डू इज वी वांट टू सॉल्व, वी वांट टू गेट द सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशंस फॉर 2 डिग्री फ्रीडम सिस्टम, ठीक है? सबसे पहले वी वांट टू जस्ट रिकॉल कि 1 डिग्री फ्रीडम सिस्टम में हम क्या करते हैं. तो 1 डिग्री फ्रीडम सिस्टम में, इफ यू रिमेंबर, दिस इज अवर इक्वेशन फॉर एन अनडैम्प्ड 1 डिग्री फ्रीडम सिस्टम. तो अभी भी हम जो 2 डिग्री की बात करेंगे, वी विल फर्स्ट टॉक अबाउट अनडैम्प्ड 2 डिग्री फ्रीडम सिस्टम. तो पहले अनडैम्प्ड 1 डिग्री फ्रीडम सिस्टम को देखते हैं क्या करते थे. तो वी हैड एन इक्वेशन, वी अज्यूम्ड अ सॉल्यूशन, तो सी ई रेज़ टू पावर एस टी, बुक के अंदर ई रेज़ टू पावर आई ओमेगा टी भी यूज किया हुआ है. तो वी डू दिस एंड देन वी प्लग द सॉल्यूशन बैक इनटू द इक्वेशन व्हिच लेड अस टू दिस इक्वेशन. तो इसके अंदर हमने क्या किया हुआ है, हमने एक्स और एक्स डबल डॉट को रिप्लेस कराया हुआ है. And from this we found out, we said कि हमारी जो characteristic equation है, it is the term in the parenthesis equal to zero because c cannot be generally zero, so whatever is left is zero. So this is our characteristic equation. इसको solve करते हैं तो we find out what is our natural frequency and from there we can write our solution which is c1 e to the power I omega n t plus c2 e to the power I omega n t and this solution was converted later on in terms of sine and cos. वो यहाँ पे लिखा हुआ नहीं, but this is the approach we took for 1 degree freedom system. Same चीज हम 2 degree के लिए भी कर सकते हैं. तो हमारी 2 degree freedom system के लिए we want to have a free undamped 2 degree freedom system, which means कि हमारे पास damping terms सारी zero हो गई और हमारे पास forcing terms सारी zero हो गई. ठीक हो गया? तो हमारी जो इक्वेशन बन के आई, इट्स दिस. सो इसमें सिर्फ अब हमारे पास मास है और हमारे पास स्टिफनेस है और कुछ भी नहीं है. वी कैन राइट दिस इक्वेशन इन टर्म्स ऑफ द मैट्रिक्स इक्वेशन, ठीक है? मैट्रिक्स इक्वेशन लिख दी. ओके, देन
व्हाट वी कैन डू इज के वी नीड टू फाइंड आउट के हाउ वी कैन एक्चुअली सॉल्व दिस इक्वेशन. इन ऑर्डर टू सॉल्व दिस इक्वेशन अगेन व्हाट वी विल डू इज वी विल अज्यूम अ सॉल्यूशन. और जब सॉल्यूशन अज्यूम करेंगे दिस टाइम अराउंड इट वुड बी वी कुड हैव यूज्ड एस बट इंस्टेड वी आर यूजिंग आई ओमेगा. बोथ आर पॉसिबल फॉर अनडैम्प्ड सिस्टम. ठीक है, तो हमने क्योंकि एस इवेंचुअली कम्स आउट टू बी आई ओमेगा एन, तो हमने यहाँ पे एस की जगह पे आई ओमेगा एन यूज किया हुआ है. तो हमने दो सॉल्यूशन हम किए हैं. एक्स वन इज इक्वल टू कैपिटल एक्स वन ई टू पावर आई ओमेगा टी, स्मॉल एक्स टू इज इक्वल टू कैपिटल एक्स टू ई टू पावर आई ओमेगा टी. यहाँ पे हमने जो वेक्टर एक्स लिखा हुआ है, व्हाट इज दिस वेक्टर एक्स? वेक्टर एक्स इज, लेट मी जस्ट राइट दैट हियर, कि आपके पास एक्स के अंदर दो सॉल्यूशंस आ रहे हैं. आपके पास एक एक्स वन है और एक एक्स टू है. दोनों सॉल्यूशंस आपके पास आ रहे हैं इसके अंदर. ठीक है, तो यू हैव समथिंग लाइक दिस. तो आपके पास स्मॉल एक्स वन और स्मॉल एक्स टू दो सॉल्यूशंस है. ठीक, दोनों को हमने x की पावर आई ओमेगा एन टी की फॉर्म में अज्यूम किया हुआ है. एंड व्हाट वी डू इज सिमिलर टू व्हाट वी हैव ऑलरेडी डन. तो वी विल अज्यूम दिस सॉल्यूशन एंड देन वी विल रिप्लेस दिस सॉल्यूशन इन आवर इक्वेशंस. ठीक हो गया. तो हमारे पास जब हमने रिप्लेस कराया था सॉल्यूशन को, तो दो टर्म्स थी, एक x की टर्म थी, एक हमारे पास x डबल डॉट की टर्म थी. तो यहाँ पे जो हमारे पास है इसमें से इफ आई ट्राई टू फाइंड आउट x डॉट, तो दैट x डॉट वुड बी कैपिटल x1 एंड x2 आर इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम, तो दीज आर जस्ट एम्पलीट्यूड्स. तो सिर्फ जो डेरिवेटिव आ रहा है वो किस चीज का आ रहा है? डेरिवेटिव आपके पास ओमेगा का आ रहा है. तो जब सॉरी एक्सपोनेंशियल का आ रहा है. तो आई ओमेगा e टू द पावर आई ओमेगा टी, सेकेंड डेरिवेटिव हम जब लेंगे this one more i omega will appear here, i square will become minus 1, so you just will get minus omega e to the power i omega t. ठीक है, तो ये हमारे पास second derivative आ गया और हमारे पास for जो original x है वो ये available है. और these two terms need to be plugged back in here and here. सही है ना? तो ये दो चीजें जब हम plug in करेंगे तो हमारे पास ये वाली equation आ जाएगी. शर्मा ओमेगा स्क्वायर नहीं होना चाहिए? यू आर एब्सोल्युटली राइट, ओमेगा स्क्वायर ही होगा, मैंने लिखा है सही है. थैंक यू. ओमेगा स्क्वायर होगा यहाँ पे, ओमेगा स्क्वायर सही लिखा हुआ है. ठीक है, तो ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा स्क्वायर ई स्क्वायर आई ओमेगा एन टी या फिर ओमेगा टी, और यहाँ पे खाली ई स्क्वायर आई ओमेगा टी आया. नाउ व्हाट वी डू इज वी टेक व्हाटएवर वी कैन टेक कॉमन. तो हमारे पास जो वेक्टर कैपिटल एक्स वन एक्स टू आ रहा है और e is power i omega t जो आ रहा है, these this and this term can be taken common outside. ये जो omega square है, we can multiply it in this matrix. तो जब एक constant matrix से multiply हो रहा होता है, तो the constant multiplies with the entire matrix, right? तो this will become minus m1 omega square, this will become minus m2 omega square. जब मैं इसको अंदर लेकर आऊंगा, and then x1 x2 i omega t को मैं common ले रहा हूँ, तो this appears like this. ठीक है, तो x1 x2 e to the power i omega t कॉमन बाहर आ गया, बाकी दोनों मैट्रिक्स जो बचे थे उनको मैंने ऐड करवा दिया. ठीक है, तो आई गेट दिस इक्वेशन. नाउ इसका जो इक्विवेलेंट था हमारे पास वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम में, उसमें वी सेड एट दिस पॉइंट, क्योंकि हमारे पास एक इक्वेशन आ रही थी, हम कहते थे सिंस c कैन नॉट बी जनरली जीरो, देन व्हाटएवर इज लेफ्ट इन द पैरेंथेसिस इज जीरो. दैट थिंग इज नॉट एप्लीकेबल हियर. नाउ यहां पे क्या चीज हो सकती है? यहां पे ये हो सकता है कि मैं ये बोलूं कि एक तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन निकल सकता है. मैं अज्यूम बोलूं कि ये दो इक्वेशंस हैं, इन दोनों इक्वेशंस का क्या सॉल्यूशन होगा? इफ आई गिव यू दिस इक्वेशन एंड आस्क यू कि इन इक्वेशंस का क्या सॉल्यूशन निकलेगा, व्हाट सॉल्यूशन वुड यू गिव मी? थिंक अबाउट इट, बिकॉज राइट हैंड साइड इज जीरो. सो एक लीनियर सिस्टम है, सॉल्यूशन निकालने के लिए व्हाट डू वी टेक द दिस स्क्वायर मैट्रिक्स टू द अदर साइड बाय टेकिंग इट्स इनवर्स. So this matrix inverse multiplied by zero gives you a zero, and therefore capital X1 comes out to be zero and capital X2 comes out to be zero. ठीक है, तो ये तो एक चीज हो सकती है कि हम ये बोलें कि अगर मैं इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना चाह रहा हूं, इस इक्वेशन का क्या सॉल्यूशन, इन दो इक्वेशंस का क्या सॉल्यूशन है, तो वो इक्वेशन ये है कि X1 भी जीरो है, X2 भी जीरो है. बट दैट इज नॉट व्हाट यू वॉन्ट.
दिस इज द सेम थिंग एज सेइंग कि सी इज इक्वल टू जीरो इन आवर वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम, कि मेरा एक्स वन भी जीरो हो जाए, एक्स टू भी जीरो हो जाए. तो व्हाट वी से इज, हम बोलते हैं कि हमारा डिटर्मिनेंट जीरो हो जाए. एंड वी से दिस फॉर अ जनरल सॉल्यूशन दैट द डिटर्मिनेंट नीड्स टू बी जीरो. ठीक है, अब ये तो खैर हमने चीज यहां पे लिख दी इन मैट्रिक्स फॉर्म में. यू कैन चेक दिस आउट कि माइनस ओमेगा स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय दिस मास मैट्रिक्स प्लस दिस के मैट्रिक्स इक्वल्स, इसका डिटरमिनेंट ले रहे हैं. बट व्हाई डू वी से दिस, दिस इज अ कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, बट द क्वेश्चन रिमेंस कि व्हाई डू वी नीड टू सेट द डिटरमिनेंट इक्वल टू जीरो. वी सेट द डिटरमिनेंट इक्वल टू जीरो टू इंश्योर कि इसका कोई इन्वर्स नहीं निकल रहा हूं. अगर डिटरमिनेंट जीरो होगा इसका मतलब है कोई इन्वर्स नहीं, और अगर इन्वर्स नहीं है then I can't do this. I cannot say कि मेरे पास x1 x2 is equals to इस पूरे matrix का inverse multiplied by a zero. I can't say this because now this is no longer possible. So this is no longer true कि आपका x1 और x2 zero नहीं निकल रहे. अगर determinant में zero के equal put कर दूं, that means कि I am saying कि हमारा जो पर्टिकुलर सॉल्यूशन है हम उसको फाइंड नहीं करने की कोशिश कर रहे हैं. हम एक जनरल सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें x1 x2 जीरो नहीं है. दिस इज इक्विवेलेंट टू द आवर लॉजिक सेइंग कि c अगर जीरो नहीं है तो जो पैरेंथेसिस में चीज आ रही है वो जीरो है. ठीक है, सिंस नाउ वी हैव टू इक्वेशंस दैट इक्विवेलेंट इज कन्वर्टेड टू द डिटरमिनेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स इक्वल टू जीरो. और इसकी वजह यही है कि हम इसका इनवर्स को खत्म करना चाह रहे हैं. वी डोंट वॉन्ट देयर टू बी एन इनवर्स ऑफ दिस इक्वेशन, बिकॉज अगर इनवर्स होगा तब इसका एग्जैक्ट सॉल्यूशन निकल सकता है. एक्स वन इक्वल्स टू जीरो, एक्स टू इक्वल्स टू जीरो, एंड वी डोंट वॉन्ट दैट. तो हमने उस एग्जैक्ट सॉल्यूशन को खत्म करने के लिए डिटरमिनेंट को जीरो कर दिया. देयर इज नो लॉन्गर एन इनवर्स, सो नाउ वी कांट फाइंड एक्स इक्वल्स टू जीरो फॉर एक्स वन एंड एक्स टू. तो दिस डिटरमिनेंट इज नोन एज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ दिस टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम. और ये जो जनरल इक्वेशन है ये टू डिग्री, थ्री डिग्री, फोर डिग्री, कोई भी चीज होगी उसके ऊपर वैलिड है. वन डिग्री में इस इक्वेशन जो हमारे पास निकल रही थी माइनस एम ओमेगा स्क्वायर प्लस के इक्वल टू जीरो, उससे हमारे पास ओमेगा इक्वल टू अंडर रूट के अपॉन एम निकल के आता था, विच मेंट के हमारे पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी मिलती थी हमें अपनी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन से. सेम चीज इधर भी होगी. तो हमारे पास जो हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन रही है उससे हमारे पास एक ओमेगा रेस टू पावर फोर की इक्वेशन बन के आ रही है. इस इक्वेशन के अगर मैं रूट निकालूंगा तो आई एम गोइंग टू फाइंड आउट टू सॉल्यूशंस फॉर दिस. ओमेगा वन और ओमेगा टू स्क्वायर के दो सॉल्यूशंस आ जाएंगे, एंड में अगर इनका स्क्वायर रूट लूंगा तो मेरे पास एक्चुअली दो नेचुरल फ्रिक्वेंसीज निकल के आएंगे. दो रूट्स, दो ओमेगा क्यों आ रहे हैं, बिकॉज दिस इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन ओमेगा स्क्वायर की क्वाड्रेटिक इक्वेशन है. सो वी हैव टू सॉल्यूशन फॉर ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा वन स्क्वायर एंड ओमेगा टू स्क्वायर. दो डिग्री फ्रीडम सिस्टम था, दो नेचुरल फ्रीक्वेंसीज निकल, दो नेचुरल फ्रीक्वेंसीज हमारे पास यहां से आ गए. थिंग्स व्हेन यू आर ट्राइंग टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम विल नॉट बी दिस कॉम्प्लिकेटेड बिकॉज यू विल हैव सिंप्लीफाइड फॉर्म्स. हो सकता है एम और ए कॉमन हो, सिर्फ एक टर्म एम की हो, एक टर्म के क्यू, बार बार एम और के, हर स्प्रिंग का स्टिफनेस के हो, स्प्रिंग हर मास का की वैल्यू एम, ठीक है, सेम वैल्यू. तो दिस वुड सिंप्लीफाई, या हो सकता है इनकी जगह पे न्यूमेरिकल वैल्यूज डली. इन ईच केस यू विल हैव अ मच सिंप्लीफाइड फॉर्म हियर. इस तरह की फॉर्म नहीं निकल के आएगी कॉम्प्लिकेटेड. दिस इज जस्ट देयर बिकॉज हम एक बहुत ही जनरल केस के निकाल रहे हैं, एंड वी आर जस्ट ट्राइंग टू शो यू द मेथड, राइट. सो तो ये तो हमारे पास ओमेगा वन स्क्वायर ओमेगा टू स्क्वायर निकल के आ रहा है, वेयर ओमेगा वन एंड ओमेगा टू आर योर नेचुरल फ्रीक्वेंसीज. अगर डिटरमिनेंट जीरो है तो व्हाट कैन वी से अबाउट दीज इक्वेशंस? दीज इक्वेशंस आर नाउ मल्टीपल्स ऑफ वन अनदर. ये लीनियर अलजेब्रा में आपकी चीज पढ़ी होगी ना. अगर कोई भी अगर एक आपके पास मैट्रिक्स है जिनमें जिनकी सारी रोज इंडिपेंडेंट नहीं है तो उसका आप इन्वर्स नहीं ले सकते. तो अगर आपके पास ये टू बाय टू सिस्टम है, इफ आई से कि ये इस रो को मैं इस इन दोनों को मैं किसी चीज से मल्टीप्लाई करके एक दूसरे में कन्वर्ट कर सकता हूं. फॉर एग्जांपल आई मल्टीप्लाई द सेकंड रो बाय अ कांस्टेंट टर्म, आई गेट द फर्स्ट रो. देन दिस मींस कि दीज टू रोज आर नॉट इंडिपेंडेंट ऑफ वन अदर. आई कैन फाइंड आउट वन रो बाय मल्टीप्लाइंग द अदर रो
with a constant. If that is true, then the determinant comes out to be zero. तो अब हमने यहां पे उल्टा काम कर रहे हैं, हम कह रहे हैं डिटरमिनेंट क्योंकि जीरो है, दिस मींस दैट दीज टू इक्वेशंस आर नो लॉन्गर इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, दोनों से सेम बात ही प्रूव हो रही है, ठीक है। तो ये लीनियर अलजेब्रा की चीज है, यू कैन गो एंड चेक दिस। दो इक्वेशन है, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, विच मीन्स दैट इज वाई वी कैंट एक्चुअली सॉल्व फॉर एक्स वन एंड एक्स टू, बिकॉज देर आर वी नो लॉन्गर हैव टू इक्वेशंस। अगर दो इक्वेशंस होती तो हम x1 और x2 की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते थे, which was x1 equals to 0 and x2 equals to 0. Now we can't do it because instead of two equations, we have just one equations, जो यहाँ पे दो दफा लिखी हुई है। This might not appear to be the same equation, but when you put numbers here and you try to find out the relationship between x1 and x2 using the two equations, you will find out that it is exactly the same. अगर determinant 0 है तो, ठीक है? What we can now do is, क्योंकि हमारे पास एक इक्वेशन है, तो एक इक्वेशन हमारे पास जो बन के आ रही है उसकी क्या फॉर्म है, अगर मैं दोनों इक्वेशन लिखूं यहां पे, I just try to write the equations. The equations are a1 x1 plus b1 x2 equals to 0 and a2 x1 plus b2 x2 equals to 0. तो मैं ये तो नहीं कर सकता कि मैं इन दोनों इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके x1 और x2 निकालूं, बिकॉज दैट विल कम आउट टू बी जीरो, एंड वी हैव ऑलरेडी सेट के डिटरमिनेंट जीरो है, तो दोनों इक्वेशंस एक दूसरे के मल्टीपल है, तो आई कांट एक्चुअली सॉल्व फॉर x1 एंड x2. व्हाट आई कैन डू इज आई कैन फाइंड आउट द रिलेशनशिप बिटवीन x1 एंड x2, आई कैन फाइंड आउट द रेशियो बिटवीन x1 एंड x2. तो मैं ये जरूर बता सकता हूं कि अगर x1 की वैल्यू 1 है तो x2 की क्या वैल्यू होगी, ठीक है? तो आई कैन फाइंड दैट आउट, वो अलग काम हम करने जा रहे हैं फॉर द टू नेचुरल फ्रीक्वेंसीज। तो वी विल से जब ओमेगा इक्वल्स टू ओमेगा वन है, देन वी आर पुटिंग दिस स्मॉल वन हियर इन द सुपरस्क्रिप्ट इन पैरेंथेसिस टू हाईलाइट कि हम नेचुरल फ्रीक्वेंसी वन की बात कर रहे हैं, ठीक है? तो दिस शोज कि वी आर टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट नेचुरल फ्रीक्वेंसी, एंड इस चीज को हम एक स्पेसिफिक नाम देते हैं, वी विल टॉक अबाउट दैट. What we can do is we can find out the ratio between x2 and x1, and this ratio can be found out from both the equations. So yahan pe humne do jo ratios likhe hue hain, this one and this one, these are coming from either row 1 or row 2, pehli equation dusri equation se nikal, and we are saying that this is going to be equal. They might not look equal at this point, but they are equal. Sahi hai, agar aap inki jagah pe numbers dalenge aur numbers dal ke ओमेगा वन ओमेगा टू की एग्जैक्ट वैल्यूज डिटरमिनेंट की इक्वेशन से सॉल्व करेंगे, देन यू विल फाइंड आउट कि दीज रेशियोज आर गोइंग टू कम आउट टू बी सेम, ठीक है? दे विल कम आउट टू बी सेम. ओके, जिस तरीके से हमने रेशियो फॉर ओमेगा वन निकाले, उसी तरीके से हम रेशियो निकाल सकते हैं फॉर ओमेगा टू, ठीक है? These ratios are what we call the mode shapes of the vibrations. कि हमारे पास हर फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो आपका वाइब्रेशन का रिस्पांस होता है किसी भी सिस्टम का, वो एक पर्टिकुलर शेप जनरेट हो रही होती है सिस्टम की, ठीक है? हर फ्रीक्वेंसी के ऊपर, ओमेगा वन के ऊपर अलग शेप जनरेट हो रही होगी सिस्टम की वाइब्रेशन की, ओमेगा टू के ऊपर अलग शेप जनरेट हो रही होगी, अगर अलग और दूसरी नेचुरल फ्रीक्वेंसीज भी है ओमेगा थ्री ओमेगा फोर, हर एक के ऊपर सिस्टम एक अलग शेप जनरेट कर रहा होता है. इन शेप्स को वी कॉल मोड शेप्स. हर नेचुरल फ्रीक्वेंसी के साथ यू हैव एन एसोसिएटेड मोड शेप, ठीक है? तो फॉर वेरी सिंपल सिस्टम आई हैव एन एग्जांपल हियर. तो फॉर एग्जांपल एक तो ये देखें, ये एक जनरल रिस्पांस है सिस्टम, कि दिस इज अ जनरल रिस्पांस ऑफ सिस्टम. टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम है, इसका एक जनरल रिस्पॉन्स आ रहा है, दोनों एक बिल्कुल रैंडम वाइब्रेशन करी, इट्स नॉट इवन साइनसॉइडल, यू कैन सी दैट, राइट? But if I set some initial conditions and will look why I set this equal to, ठीक है? मैंने ये equal क्यों किया? I will have a exact answer for this, ठीक है? अभी आ जाएगा. And when we do this, we find out that the system is now behaving in a different way. ये जो behavior है ना, कि दोनों का solution exactly same है. यानी कि if we actually
See this, we see that the central spring is no longer deforming. है ना, बिल्कुल ये मास, दोनों मास के बीच के स्प्रिंग, दिस दे बिहेव एज अ रिजिड बॉडी, बीच में कोई डिफॉर्मेशन नहीं हो रही, ओनली द फर्स्ट एंड द लास्ट स्प्रिंग आर डिफॉर्मिंग. दिस थिंग इज एक्चुअली द फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन. ये फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन कैसे है, हमने अभी तक ये चीज नहीं पढ़ी, वी जस्ट ट्राइंग टू विजुअलाइज इट. हाउ आई नो दिस इज द फर्स्ट मोड, आई शो यू एंड विल सॉल्व फॉर द फर्स्ट एंड सेकंड मोड, के क्या इनिशियल कंडीशन सेट करें तो फर्स्ट मोड आता है, क्या इनिशियल कंडीशन सेट करें इनिशियल मोड सेकंड मोड आता है. विल टॉक अबाउट दिस. I set some other initial conditions now. अब अगर मैं ये काम से करूंगा तो we find out कि the system is behaving in entirely a different way. Now they are 180 degrees out of phase. ठीक है, and this is known as the second mode of vibration. ठीक है, दो degree freedom system था because दो masses थे यहां पे, and we get another mode. होता क्या है, if I get any other initial conditions, I get a response which is actually a combination of a first and the second mode. जो आपका कोई भी system होता है ना, वो जो vibrate कर रहा होता है, random बिल्कुल vibrations हो रही होगी किसी भी तरह की, they are actually just a linear combination of all the different modes. अगर एक system के अंदर दो modes हैं, तो I can add the two modes in a specific ratio. And I can generate any vibration response of a system. So, ye jo response aa raha hai, iske andar first mode ki alag weightage hai, second mode ki alag weightage hai. I added the two modes together and I got this response. I can have something else here. So, I can have minus 2 here. And this response is completely different. So, this doesn't actually look good. So, let's just say this is 0.5 and this thing is minus 1. So, now this response is completely different. ठीक है, दिस माइट लुक लाइक कंप्लीटली आउट ऑफ फेज बट इट इज नॉट. यू कैन सी दैट द एम्पलीट्यूड्स आर एक्चुअली गोइंग अप एंड डाउन. ठीक है, तो इसमें मोड टू की कॉन्ट्रीब्यूशन कुछ और होगी, मोड वन की कॉन्ट्रीब्यूशन कुछ और होगी. ठीक है, तो दिस इज वॉट मोड शेप्स आर, दीज आर जस्ट स्पेसिफाइड शेप्स जिसके अंदर आपका सिस्टम वाइब्रेट करेगा इफ इट इज वाइब्रेटिंग एट एनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी. हर नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे सिस्टम एक अलग शेप में वाइब्रेट करता है. ठीक है, तो जस्ट रिमेंबर दिस एंड विल लुक एट हाउ इनिशियल कंडीशंस प्ले अ पार्ट इन दिस. अभी हम उसको देखते हैं. तो आपके पास जो मोड शेप्स हैं, वी कैन डिफाइन देम लाइक दिस. तो वी से के अगर हमें रेशियो पता है x2 अपॉन x1, देन वी कैन राइट x2 एज r टाइम्स x1. तो द फर्स्ट मोड शेप एट द फर्स्ट नेचुरल फ्रीक्वेंसी, एक्स पैरेंथेसिस 1 का मतलब है फर्स्ट मोड शेप व्हिच हैपेंस एट द फर्स्ट नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज x1 sub 1, x sub 2 sub 2 sub 1 सॉरी, तो हम सुपरस्क्रिप्ट में 1 लिख रहे हैं. तो x sub 1 sub 1, x sub 2 sub 2 sub 1, दिस इज एक्चुअली द फर्स्ट मोड शेप is equals to the amplitude of mass 1 at the first natural frequency, and this is again the amplitude of mass 1 at the first natural frequency multiplied by the ratio of x2 and x1 at the first natural frequency. So this generates the first mode shape. So इसमें सिर्फ एक unknown है, that's x1. तो मुझे अगर x1 पता है, I can then find out the mode shape because R is decided. R जो है देखिए किस चीज पे dependent. R dependent आपके system parameters के ऊपर, mass and stiffnesses, and it is dependent on the natural frequency. तो initial conditions के ऊपर क्या चीज dependent है? Initial conditions के ऊपर सिर्फ आपका x11 और x12 dependent. एक initial condition के ऊपर कितने आपके मोड शेप्स हो सकते हैं, सारे मोड शेप एग्जिस्ट कर सकते हैं. तो जैसे हमने इसमें शो किया था कि आपका इफ आई जस्ट चेंजेस टू लेट्स से 0, दैट एक्चुअली सीम्स लाइक समथिंग बेटर. ठीक है, तो ये एक आपके पास रिस्पांस आ रहा है, इसमें x1 ऑफ t भी अवेलेबल है, x2 ऑफ t भी अवेलेबल है, दोनों के अलग अलग सॉल्यूशंस आ रहे हैं. ठीक है, आपके पास जो कंप्लीट सॉल्यूशन है, इट इज एक्चुअली द फर्स्ट मोड प्लस द सेकंड मोड,
और ये किसी ना किसी रेशो में ऐड हो रहे हैं। तो आपके पास क्या क्या इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज हैं? आपके पास एक है x11, द एम्पलीट्यूड ऑफ x1 एट मोड 1 एंड x12 विच इज द एम्पलीट्यूड ऑफ x1 इन मोड 2। ये दोनों चीजें आपके पास अननोन है, विच वी नीड टू फाइंड आउट। इफ वी नो देम एंड इफ वी नो द फेज एंगल्स, वी कैन फाइंड आउट द रिस्पॉन्स कंप्लीट। तो दिस इज द बेसिक आइडिया, विल हैव अ लुक एट दिस। अभी हम सिर्फ थोड़ा सा समझने की कोशिश कर रहे थे कि हाउ इट इज ऑपरेटिंग। तो ये आपके पास दो मोड शेप्स आई हैं। जो कंप्लीट सॉल्यूशन आएगा आपके पास, इट्स जस्ट अ लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ द टू। तो फर्स्ट मोड को मैंने क्या किया हुआ यहाँ पे, मैंने ये वेक्टर तो निकाल लिया एम्पलीट्यूड्स का। हमारे पास दिस वॉज एक्चुअली ईस और आई ओमेगा 1t। इसको आप, हमें पता ही वाली चीज कि हम एक कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल को साइन और कॉस की फॉर्म में लिख सकते हैं, और साइन और कॉस को वी कैन देन राइट एज अ सिंगल साइन एंड अ सिंगल कॉस। तो हमने यहाँ पे उसको कॉस की फॉर्म में लिखा हुआ। तो देर आर टू स्टेप्स इन्वॉल्व हेयर, जो कि हम अब शो नहीं कर रहे बिकॉज वी हैव डन देम सेवरल टाइम्स। कि सबसे पहले हम जो आपके पास कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल को साइन और कॉस की फॉर्म में ओपन करते हैं, एंड देन सिंस वी हैव टू टर्म्स साइन एंड कॉस, वी कैन राइट देम एज अ सिंगल साइन एंड अ सिंगल कॉस टर्म। ठीक है, या तो सिंगल साइन की फॉर्म में लिख दें या सिंगल कॉस की फॉर्म में लिख दें, वी कैन डू दैट। तो वो दो स्टेप्स को यहाँ पे हमने सिर्फ एक ही दफा में शो किया है कि दिस एक्सपोनेंशियल इज कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ कॉस और कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ साइन। ठीक है, हमने कॉस की फॉर्म में लिख दिया। सिंस दिस इज द फर्स्ट मोड, ये जो सुपरस्क्रिप्ट में 1 आ रहा है, दिस इज शोइंग द फर्स्ट मोड, वी आर डीलिंग विद द फर्स्ट नेचुरल फ्रीक्वेंसीज, दैट इज बाय ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा 1 है। दिस इज द फर्स्ट नेचुरल फ्रीक्वेंसी एंड दैट इज वाई वी हैव ओमेगा 1 हियर। सो वी हैव कॉस ओमेगा 1t प्लस 5 1, कॉस ओमेगा 1t प्लस 5 1। दोनों मासेस जो है सेम नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे ऑसिलेट कर रहे हैं। सेकेंड मोड में आपके पास सेकेंड मोड है, सेकेंड नेचुरल फ्रीक्वेंसी आ रही है। ठीक है, एग्जैक्टली सेम फॉर्म है, बट आपके पास रेशियो r2 हो गया बिकॉज वी नाउ हैव सेकेंड मोड। सेकेंड मोड में जो रेशियो निकला था वो आ गया और आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई। ठीक है, तो आपके पास इस पूरे सिस्टम के अंदर कितने अननोन्स हैं? वी हैव x11 एंड 5 1 एंड वी हैव x12 एंड 5 2, चार अननोन्स हैं टोटल। ठीक हो गया। यूजिंग इनिशियल कंडीशंस इट इज पॉसिबल टू एक्साइट अ स्पेसिफिक मोड ऑफ वाइब्रेशन, वी हैव लुक्ड एट इट। ठीक है, बट विल अंडरस्टैंड हाउ दैट इज डन। अभी हमने देख तो लिया, बट विल सी द मैथ्स बिहाइंड इट। द कंप्लीट सॉल्यूशन इज जस्ट द सम ऑफ द टू मोड्स। ठीक है, दोनों मोड्स में जो वाइब्रेशन होगी उनको सम कर देंगे तो आपके पास कंप्लीट सॉल्यूशन निकल जाएगा। अब कंप्लीट सॉल्यूशन तो ये है, अब जब मैं इसमें इनिशियल कंडीशंस अप्लाई करूंगा तो आई विल बी एबल टू फाइंड आउट x11 एंड x12 एंड 5 1 एंड 5 2। ये चारों जो क्वांटिटीज हैं मैं निकाल सकता हूं। दैट्स अ पार्ट वेयर वी एक्चुअली अप्लाई द इनिशियल कंडीशंस एंड वी सॉल्व फॉर the actual final response. ठीक, तो इसमें हमने x1 of t and x2 of t की values को simply plug in किया हुआ है। हमारे पास चार unknowns हैं, हमारे पास चार initial conditions हैं। हर mass पे हमें दो चीजें चाहिए होती ना, initial velocity and initial displacement, वो हमारे पास known है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया x1, जैसे हम x0 एंड x0 dot लिखते थे ना, तो हमने उसके साथ में 1 और 2 भी लिख दिया सिर्फ जस्ट टू हाईलाइट के मास 1 या मास 2 की बात हो। x10 एंड x20, दीज आर द टू इनिशियल डिस्प्लेसमेंट्स, एंड x10 dot एंड x20 dot आर द इनिशियल वेलोसिटीज। ठीक, इसको सॉल्व करने के लिए व्हाट वी नीड टू डू नेक्स्ट इज वी नीड टू अप्लाई दीज इनिशियल कंडीशंस इन दिस इक्वेशन एंड वी सी व्हाट हैपेंस। ठीक है, ये जो स्टेप है इसके बीच में प्लीज प्लीज हैव अ लुक। तो ये कैसे आया इसको देख लीजिएगा एक दफा, कुछ भी नहीं है, यू नो नाउ कि ये किस तरीके से होता है। तो आपने इसको एक दफा, इसका हमने डेरिवेटिव लेना है इस इक्वेशन का, ऊपर वाली इक्वेशन का। ठीक है, तो हमारे पास वेलोसिटी की इक्वेशन भी बन जाएगी। डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन के अंदर x10 इज इक्वल टू x10, तो दिस बिकम्स x10 and x2 of 0, because this is x2 of 0, x1 of 0, x2 of 0, सही। तो x1 of 0 की जो इक्वेशन बन रही है, दिस इज x11 cos omega 1t plus 5 plus x12 cos omega 2t plus 5, t is equals to 0, तो दिस
goes to 0 and omega t here goes to 0. So we have x10 equals to x11 cos phi 1 plus x12 cos phi 2. And x2 of 0 is equals to r1 x11 cos phi 1 plus r2 x12 cos phi 2. तो ये दोनों इक्वेशन डिस्प्लेसमेंट क्या है. सेम चीज आप वेलोसिटी के लिए भी कर सकते हैं. वेलोसिटी की इक्वेशन इसमें से निकालें. वेलोसिटी की इक्वेशन निकालना नॉट डिफिकल्ट. सिर्फ कॉस का डेरिवेटिव हो रहा है तो कॉस का डेरिवेटिव लेंगे तो इट विल लीड टू माइनस साइन एंड ओमेगा वन विल कम आउटसाइड. तो दिस इज ओमेगा वन. ओमेगा वन इधर आ गया. ओमेगा वन एक्स वन वन ठीक है. साइन ऑफ फाइव वन प्लस अगेन दिस इज अ माइनस ओमेगा टू है तो माइनस ओमेगा टू एक्स वन टू साइन ऑफ फाइव टू. सही है तो माइनस ओमेगा टू एक्स वन टू साइन ऑफ फाइव टू. तो ये आपके पास एक्स वन जीरो डॉट की इक्वेशन आ गई. सिमिलरली एक्स टू जीरो डॉट की इक्वेशन भी आ जाए. तो यू हैव फोर इक्वेशंस, यू हैव फोर अननोन्स एंड वी हैव टू सॉल्व इट. अब यहां पे सॉल्यूशन इज नॉट, इट माइट नॉट सीम स्ट्रेट फॉरवर्ड बिकॉज आपके पास जो फाइव की टर्म है इट इज अपियरिंग इन साइन एंड कॉस. तो ये नॉन लीनियर इक्वेशन है. तो इसको सॉल्व करने के लिए यू कैन यूज द ट्रिक ऑफ अज्यूमिंग दिस थिंग. ये जो आपके पास टर्म्स आ रही है ना इनको आप अज्यूम कर लीजिए एज योर वेरिएबल्स. इंस्टेड ऑफ अज्यूमिंग एक्स वन वन एंड एक्स वन टू एज ए वेरिएबल, अज्यूम एक्स वन वन कॉस फाइव वन एज ए वेरिएबल एंड एक्स वन टू कॉस फाइव टू एज ए वेरिएबल. सिमिलरली एक्स वन वन साइन वन वन एंड एक्स वन टू साइन फाइव टू, आप इनको वेरिएबल्स अज्यूम कर लीजिए. इनको वेरिएबल अज्यूम करने से हमें फायदा ये होगा कि आपके पास जो इक्वेशन है वो लीनियर बन जाएगी बिल्कुल. आई कैन जस्ट राइट अ कपल ऑफ इक्वेशंस हियर एंड देन यू विल गेट द आइडिया. तो ये वाली जो इक्वेशन है दिस चेंजेस टू लेट्स कॉल दिस ए वन प्लस या फिर ए टू ए टू ए थ्री ए फोर कह लेते हैं. वी हैव ए टू इक्वल्स टू एक्स वन जीरो एंड दिस इक्वेशन गिव्स मी आर वन एंड सिंस दिस इज द सेम थिंग एक्स वन वन कॉस फाइव वन एक्स वन वन कॉस फाइव वन. तो दिस इज आर वन ए वन प्लस आर टू ए टू इज इक्वल्स टू एक्स टू जीरो. ए वन ए टू की फॉर्म में दो इक्वेशंस आ गई, दोनों साइमल्टेनियसली सॉल्व हो जाएंगी. सिमिलरली ये वाली जो इक्वेशन है दिस विल गिव मी माइनस ओमेगा वन ए थ्री एंड माइनस ओमेगा टू ए थ्री ए फोर इक्वल्स टू एक्स वन जीरो डॉट एंड यू कैन फाइंड आउट द फोर्थ इक्वेशन एज वेल. सही है. तो चार इक्वेशंस हैं, चार अननोन्स हैं, वी कैन सॉल्व. टाइम एक मिनट से कवर आ गया सो प्लीज रीजॉइन सो दैट वी कैन कंटिन्यू द क्लास. Okay, so I'm ending the session. Please rejoin. Right. So what we have now is कि हमारे पास चार equations हैं, चार unknowns हैं. चौथी equation में लिख देते हैं just to complete this thing. So we have minus omega one r one a three minus omega two r two a four equals to x two zero dot. ठीक है. तो equation जो ऊपर की दो equations हैं, they can be solved simultaneously together. एंड जो नीचे की दो इक्वेशंस है दे कैन बी सॉल्व साइमल्टेनियसली टुगेदर एंड वी विल वी कैन फाइंड आउट व्हाट वी कैन फाइंड आउट एक्स वन वन कॉस फाइव वन एक्स वन टू कॉस फाइव टू एक्स वन वन साइन फाइव वन एंड एक्स वन टू साइन फाइव टू. वी कैन फाइंड दिस आउट. तो इनको निकालने का फायदा ये है बिकॉज बाय सेलेक्टिंग दीज एज द वेरिएबल्स अवर सिस्टम बिकेम अ लीनियर सिस्टम ऑफ इक्वेशन एंड वी वर एबल टू इजीली सॉल्व इट. अगर हम डायरेक्टली एक्स वन वन फाइव वन और एक्स वन टू फाइव टू इनको सॉल्व कर रहे होते सेपरेटली फाइव टू और एक्स को देन वी वुड हैव बीन ट्रबल बिकॉज वो हमारे पास नॉन लीनियर सिस्टम बन रहा होता वुड नॉट हैव बीन इजी टू सॉल्व.
अब हमारी टास्क इजी हो गई है, बिकॉज नाउ इफ आई टेल यू प्लीज सॉल्व फॉर एक्स वन वन एंड प्लीज सॉल्व फॉर फाइव वन, यू कैन डू दैट, यू नो हाउ टू डू इट. तो आपके पास अगर मैं बोलूं एक्स वन वन निकाल दीजिए, तो वी कैन सी दैट दीज टू इक्वेशंस आर एक्स वन वन कॉस फाइव वन एंड एक्स वन वन साइन फाइव वन. तो यू कैन स्क्वेयर द इक्वेशंस एंड ऐड देम टुगेदर. तो आप जब स्क्वेयर करके ऐड करेंगे तो यू विल हैव एक्स वन वन स्क्वेयर, ठीक है, एंड साइन स्क्वेयर प्लस कॉस स्क्वेयर विच विल बिकम वन, एंड दिस विल बी इक्वल टू दिस स्क्वेयर प्लस दिस स्क्वेयर, राइट. तो यू कैन फाइंड आउट एक्स वन वन. एंड इफ आई आस्क यू टू सॉल्व फॉर फाइव वन इटसेल्फ, देन यू कैन से ओके एक्स वन वन साइन फाइव वन डिवाइडेड बाई एक्स वन वन कॉस फाइव वन इक्वल्स टू दिस डिवाइडेड बाई दिस, ठीक है, दोनों की जो राइट हैंड साइड है उनको भी डिवाइड कर रहे हैं. एक्स वन वन एक्स एक्स वन वन विल कैंसिल एंड यू विल गेट अ टेंजेंट हेयर विच इज इक्वल टू द रेशियो ऑफ दीज टू, द राइट हैंड साइड का रेशियो इसकी इक्वलेंट हो जाएगा. आप टेंजेंट इनवर्स लेंगे तो आप सॉल्व कर सकते हो. दिस इज दिस स्टेप, नेक्स्ट स्टेप इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. असल काम था आपको सॉल्व करना था इन चार टर्म्स को जो हमने अभी ऊपर निकाल के लिखी है, ठीक है. दिस वॉज द मेजर टास्क. अगला टास्क इज नॉट दैट डिफिकल्ट, राइट. इफ देर इज एनी इशू प्लीज यू कैन आस्क, राइट. तो सॉल्विंग फॉर द फोर अननोन्स नाउ, वी कैन फाइंड आउट एक्स वन एंड एक्स टू बाय स्क्वेयरिंग दीज टू इक्वेशंस एंड एडिंग देम एंड दीज टू इक्वेशंस एंड एडिंग देम, ठीक है. तो पहली जो वर्टिकली दो इक्वेशंस पहली हैं, इनमें से एक्स वन वन निकल आएगा, जो ये वाली दो इक्वेशन है इनसे एक्स वन टू निकल आएगा, सही है. क्वेश्चन जस्ट टू रिफ्रेश अवर मेमोरी ऑफ प्रीवियस स्लाइड्स, व्हाई आर वी नॉट सॉल्विंग फॉर एक्स टू, व्हाई आर वी सॉल्विंग फॉर एक्स टू वन एंड एक्स टू टू, व्हाई आर वी नॉट सॉल्विंग फॉर दिस, बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड दीज एज अ फंक्शन ऑफ एक्स वन वन एंड एक्स वन टू, ये हम ऑलरेडी डिफाइन कर चुके. तो हमें सिर्फ एक्स वन को सॉल्व करने की जरूरत है, एक्स टू को सॉल्व करने की जरूरत नहीं. एक्स टू इज ऑलरेडी डिफाइंड एज अ मल्टीपल ऑफ एक्स वन, सही हो गया. जिस तरीके से हमने एम्पलीट्यूड निकाले थे उसी तरीके से हम फाइव भी निकाल सकते हैं. आप दिस इक्वेशन डिवाइडेड बाय दिस इक्वेशन कर दीजिए, you can find out the tangent phi 1 and from there you can find out phi 1. Similarly, this equation divided by this equation will give you tangent phi 2 and you can find out phi 2 from that equation. Sahi hai na? To, do we need to redo this for any system that we get? We don't, because humare paas अगेन इफ इट्स एन अनडैम्प्ड सिस्टम उसका सॉल्यूशन यही निकल के आएगा. व्हाट विल चेंज इज दिस आर वन एंड ओमेगा वन एंड ओमेगा टू एंड आर टू, ये चीजें चेंज हो रही होंगी फ्रॉम इक्वेशन टू इक्वेशन. बट वंस यू हैव फाउंड आउट व्हाट इज योर आर वन एंड आर टू, व्हाट इज योर ओमेगा वन एंड ओमेगा टू, देन द सॉल्यूशन ऑफ द सिस्टम इज द सेम. तो वंस यू गेट दिस, आपके पास अपने आर वन आर टू और ओमेगा वन ओमेगा टू आ गए, देन दीज फॉर्मूलाज दैट वी हैव जस्ट सॉल्व फॉर दीज आर एप्लीकेबल इन योर केस एज वेल, ठीक है, ओके. नाउ एक एग्जांपल करके देखते हैं जिससे चीज थोड़ी सी हमारे पास और क्लेरिफाई हो जाए. हमारे पास सिमिलर सिस्टम है बट इट इज अ लॉट सिंपलर. हमारे पास सिस्टम यह है कि हमने एम वन एम टू को सेम कर दिया, एम कर दिया और तीनों स्टिफनेसेस को हमने के कर दिया. तो यहाँ पे एन की वैल्यू भी हमने वन ले दी, ठीक है. तो इट्स के के एन के. वी वॉन्ट टू फाइंड द नेचुरल फ्रीक्वेंसीज एंड द मोड शेप्स. तो सबसे पहला काम ये होता है कि आपको सिस्टम की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी. इक्वेशन आई एम राइटिंग इट डायरेक्टली बिकॉज दिस इज अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड सिस्टम. इफ यू वॉन्ट टू यू कैन डू इट स्टेप बाय स्टेप. यू शुड एटलीस्ट फॉर अ फ्यू सिस्टम डू इट स्टेप बाय स्टेप. तो आप इसकी फ्री बॉल डायग्राम बनाइए और फिर दोनों सिस्टम्स की इक्वेशन लिखिए और फिर उनसे मैट्रिक्स फॉर्म जनरेट कीजिए. ट्राई टू डू दैट, दैट विल एक्चुअली हेल्प.
तो आपके पास इक्वेशन आ गई और इक्वेशन का हमने सॉल्यूशन अज्यूम जो किया हुआ है उसकी बेस पे वी नो दैट द डिटरमिनेंट नीड्स टू बी जीरो. दिस इज आप इस चीज को आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, यू डोंट नीड टू वरी अबाउट कि सॉल्यूशन हमें पता है ना अंडर सिस्टम में क्या होता है. तो यू कैन डायरेक्टली राइट दिस थिंग माइनस ओमेगा स्क्वायर एम प्लस के, ये मैट्रिक्स जनरेट कीजिए और इसका डिटरमिनेंट लीजिए और इसको जीरो के इक्वल पुट कर दीजिए. तो दैट्स व्हाट वी आर डूइंग एंड दिस इज डन फॉर ऑल अनडैम्प्ड टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम और थ्री डिग्री फ्रीडम सिस्टम. एज लॉन्ग एज योर सिस्टम इज अनडैम्प्ड यू डू दिस. दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन. अब हमारे केस में कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो बन के आएगी दैट इज गोइंग टू बी दिस, क्योंकि डिटर्मिनेंट एंड डिटर्मिनेंट इज गोइंग टू गिव यू अ सिंगल इक्वेशन, है ना. तो हमने क्या किया हुआ है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कराया हुआ है, उसमें से इन दोनों को प्रोडक्ट को माइनस कराया हुआ है एंड दैट गिव्स मी दिस इक्वेशन हियर. अब दिस इज अगेन अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन ओमेगा स्क्वायर, क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन ओमेगा स्क्वायर. तो सॉल्विंग फॉर ओमेगा स्क्वायर विल गिव मी टू सॉल्यूशंस, ओमेगा वन स्क्वायर एंड ओमेगा टू स्क्वायर. सही हो गया. क्वाड्रेटिक फॉर्मूला अप्लाई किया हुआ है, देयर इज नथिंग स्पेशल गोइंग ऑन हियर, सिर्फ क्वाड्रेटिक फॉर्मूला अप्लाई हुआ है. क्वाड्रेटिक फॉर्मूला अप्लाई किया, वी गेट दिस. इसमें वी कैन सी दैट द के स्क्वायर एम स्क्वायर इज कमिंग हियर कॉमन, तो आपके एम कॉमन लेके बाहर लिख दीजिए तो थिंग्स विल सिंप्लीफाई अ लॉट. तो इवेंचुअली व्हाट यू आर गोइंग टू फाइंड इज यू गेट टू ओमेगास एंड दे आर दिस. इसको एक स्टेप है, ट्राई टू सॉल्व दिस थिंग. ये बीच का जो स्टेप है कर लीजिएगा, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेप. दो नेचुरल फ्रीक्वेंसीज निकल रही है, एक नेचुरल फ्रीक्वेंसीज के अपॉन एम, दूसरी नेचुरल फ्रीक्वेंसीज थ्री के अपॉन एम. दिस इज समथिंग यू विल फाइंड ऑफन एंड इनफैक्ट दिस इज गोइंग टू हैपन एवरी टाइम कि आपके पास कोई ना कोई स्टिफनेस की चीज ऊपर आ रही होगी और डिवाइडेड बाय सम फॉर्म ऑफ मास, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे दीज आर नेचुरल फ्रीक्वेंसीज, राइट. तो इसके यूनिट्स जो होंगे हैव टू बी रेडियंस पर सेकेंड. So you are still going to get some stiffness upon mass every time. It is, हम इसको ये नहीं कह, इसको आपने ये नहीं रीड करना कि ये तो वन डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम की नेचुरल फ्रीक्वेंसी आ गई और दूसरी वाली डिफरेंट आई. ऐसा नहीं है. इट कुड बी समथिंग एल्स इफ आई जस्ट चेंज दीज वैल्यू. अगर मैं इसको 2k कर दूं, इट्स स्टिल k की फॉर्म में, तो यहाँ पे k की फॉर्म में आंसर आएगा, बट देर विल बी सम कॉन्स्टेंट c मल्टीप्लाइंग हियर, सम अदर कॉन्स्टेंट c टू मल्टीप्लाइंग हियर, बट इट विल स्टिल बी इन द फॉर्म ऑफ k अपॉन m. अगर आपके पास सारी यहाँ पे टर्म्स के और एम, सारी स्टिफनेसेस के अंदर जो पैरामीटर्स हैं वो सेम है के और एम की फॉर्म में चल रहा है, तो यहाँ पे के अपॉन एम का एक रेशियो निकल के आएगा, बट देयर विल बी सम कांस्टेंट मल्टीप्लाइंग विद इट. तो जस्ट रिमेंबर इट, दिस इज नॉट द नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ द वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम. अब वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम नहीं है, कोई वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम नहीं, तो ये दोनों टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम की नेचुरल फ्रीक्वेंसीज है. जस्ट रिमेंबर दैट. ये कंफ्यूजन होती है कि एक तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी वन डिग्री वाली आ गई, दैट्स नॉट ट्रू. देयर इज नो वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम नाउ, इट्स ऑल टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम. ये सिस्टम जो है वन डिग्री में ऑपरेट नहीं कर सकता, ये हमेशा टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम की तरह ही ऑपरेट करेगा. सही है. ऑल्दो वी आर गेटिंग के अपॉन एम, दिस इज स्टिल फॉर द टू डिग्री फ्रीडम सिस्टम. ठीक हो गया. आपके पास ओमेगा वन और ओमेगा टू आ गए, देन वी गॉट द एम्पलीट्यूड रेशियो, वी कैन फाइंड आउट द एम्पलीट्यूड रेशियोज. ठीक है, तो आपको अपनी इक्वेशन दोबारा लिखनी है, उनसे यू कैन राइट द रेशियो. ठीक है, अब हमने यू कैन राइट द रेशियो यूजिंग एनी इक्वेशन यू वॉन्ट. ठीक है, पहली इक्वेशन से लिखें, दूसरी इक्वेशन से लिखें, यू विल फाइंड आउट दैट द रेशियो विल कम आउट टू बी द सेम. ठीक है, आप देख के देख लीजिए, मैंने एक इक्वेशन से अटेम्प्ट किया हुआ या पहली वाली इक्वेशन से, आप दूसरी वाली से भी लिख के देख लीजिए, यू विल स्टिल गेट द सेम. ठीक है, द फर्स्ट रेशियो आर वन कम्स आउट टू बी वन. हालांकि हम एम और के की फॉर्म में चल रहे हैं, बिकॉज एम और के सेम है पूरे सिस्टम में, कोई के वन के टू एम वन एम टू नहीं चल रहा, तो दे कैंसिल ईच अदर आउट. इवेंचुअली यू गेट आर वन इक्वल्स टू वन. फॉर द सेकेंड मोड यू गेट आर टू इक्वल्स टू माइनस वन. What does this mean? हमारे पास ये R1 R2 कहाँ यूज हो रहे थे? They were used in finding this X2 की वैल्यू.
If R1 is 1, this means that the both the amplitudes are the same. And if R2 is minus 1, this means ke jo mass 1 ka amplitude hai, wahi mass 2 ka amplitude bhi hai, but 180 degrees out of phase, in opposite direction hai yani. Theek hai? To in opposite direction hai. To pehle mode ke andar, both the masses are oscillating in the same direction with equal amplitudes. And in the second mode, both the masses are operating with the same amplitude, but 180 degrees out of phase. Sahi hai? Let's come back here and see this thing again. So, ab hum ispe dobara aa rahe hain. Ab hum keh rahe hain ke both the masses are operating with the same amplitudes and are in phase. This is the first mode. Both the masses are operating with the same amplitude, but they are 180 degrees out of phase. This is the second mode. This is the same case that we are modeling. Do masses hain, dono same hain. Teen stiffnesses hain, teeno same hain. Jo abhi humne equation jis system ki banayi hai, wo yahi system. Theek hai? Just look at it. Ek main aapko link aur de dunga, ye wale system ka. This is also the same thing. बिल्कुल सेम चीज है, बट इस केस में एडवांटेज ये कि यू कैन एक्चुअली प्ले अराउंड विद द मासेस एंड द स्टिफनेसेस एज़ वेल. द सिस्टम इज द सेम. तो मैंने अभी सब कुछ सेम सेट किया हुआ है. मास सारे मास दोनों मासेस सेम है, तीनों स्टिफनेसेस सेम है. यू कैन सेट योर इनिशियल कंडीशंस हियर. यू कैन इवन सेट योर इनिशियल वेलोसिटीज इफ यू वांट टू. तो आई कैन चेंज माय इनिशियल वेलोसिटीज. ठीक है, मैं अपनी इनिशियल वेलोसिटीज को चेंज कर सकता हूं इफ आई वांट टू, बट आई वांट टू जस्ट सेट देम एट जीरो राइट नाउ. तो मैं इसको खत्म कर दूं. And if I solve this thing, we see that they are oscillating at the as बिल्कुल same amplitudes के साथ और in phase oscillate कर रहे हैं. ठीक हो गया, इसको change कर दें. They are oscillating completely out of phase but still with equal amplitudes. This is only true for our special case when all the masses and all the stiffness are the same. ठीक है, जस्ट रिमेंबर दिस, ये इस केस के लिए वैलिड है. मैं इसमें से कोई भी चीज के साथ अगर प्ले करूंगा तो थिंग्स माइट नॉट एग्जैक्टली बी द सेम. ठीक है, अब मैंने चीजों को चेंज कर दिया तो अब आपके पास जो रिस्पांस है फॉर द सेम इनिशियल कंडीशंस कुछ और आ रहा है. ठीक हो गया, तो जस्ट रिमेंबर के स्टिफनेसेस एंड मैसेस प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल. जो भी हम अभी कह रहे हैं ना कि हमारे पास जो यहाँ पे R1 और R2 माइनस वन निकल के आ रहा है, दिस इज ओनली ट्रू फॉर द केस व्हेन बोथ द मासेस आर M एंड ऑल द स्टिफनेसेस आर K. इफ यू हैव एनीथिंग एल्स यू विल गेट सम अदर रेशियो R1 एंड R2. रेशियो निकलेगा बट वो कोई और नंबर होगा, सेम नंबर नहीं होगा. ठीक हो गया. ओके, सो वी फाइंड आउट व्हाट इज द फर्स्ट मोड, व्हाट इज द सेकंड मोड. फर्स्ट मोड का सॉल्यूशन जो निकल के आएगा वो दिस वुड बी सॉल्यूशन, बिकॉज नाउ R1 इज 1, तो X21 इज जस्ट X11. सेकंड मोड के केस में क्या होगा, सेकंड मोड के केस में हमारे पास सेम चीज होगी बट वी विल हैव X12 विद अ माइनस साइन हियर. ठीक है, फर्स्ट मोड के अंदर दे आर सेइंग बोथ मासेस हैव द सेम डिस्प्लेसमेंट. Therefore, the middle spring does not deform at all. जो हम ये चीज हमने देख भी ली है अपनी वेब ऐप के अंदर, this K2 does not deform at all. It just behaves like a rigid body in the first mode. Second mode के अंदर, what we just said, कि X12 minus sign के साथ आ रहा है. This is how we defined X22. X22 is equals to minus X12. In the second mode, both masses have same displacement but 180 degrees out of phase. इन्होंने यहाँ book के अंदर they have tried to show this thing कि first mode के अंदर when mass one goes up, mass two also goes up. When mass one comes down, mass two also comes down. So they both have this. अगर मैं displacement show कर रहा हूँ at any given time दोनों की, तो displacement दोनों की same value है at any given time. But in the second mode, when mass one goes up, mass two goes down. And mass 1 comes down, mass 2 goes up. There's a point in the middle which does not deform. A point in the middle which does not deform at all. And I'll try to show this to you in a bit. So,
अगर मैं किसी भी पॉइंट के ऊपर दोनों मासेस की डिस्प्लेसमेंट शो कर रहा हूंगा तो मास वन की डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव होगी तो मास टू की डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव, और अगर मास टू की डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव होगी तो मास वन की डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव। ठीक है, लेट मी शो दिस टू यू एज वेल। इसके लिए हमारे पास एक और चीज मिलती है, एंड आई हैव this thing here, right? So this is a 5-degree freedom system. You don't need to worry about the maths of this, but I'm just iski simulation ko dekh rahe hain ke all of them are having their own oscillations. Theek hai, completely different oscillations. But if I give some initial conditions to this, you will find that there is some point in the middle. It is possible ke there is some point in the middle which does not oscillate at all. To jo agar main isko इनिशियल कंडीशंस ऐसी दूं, विच कैन एक्चुअली सेट वन ऑफ द मैसेस डिस्प्लेसमेंट कंप्लीटली इक्वल टू जीरो, दैट इज आल्सो पॉसिबल। तो मैंने ऐसी इनिशियल कंडीशंस दी हैं, आई कैन इवन चेंज दिस। तो इसको मैं 0.5 दे दूं, इसको मैं -0.5 दे दूं, इवन इन दिस केस जो मास थ्री है डज नॉट ऑसिलेट एट ऑल, मास थ्री इज एट इट्स ओन पोजिशन। दिस इज नॉट ट्रू जनरली, ऐसा नहीं है कि जनरली ट्रू है। आई कैन चेंज दिस थिंग and we see that mass 3 actually can oscillate, but under some circumstances it is possible that some points in your system will become completely stationary, and those points are called nodes. Unko nodes kehte hain, and that is shown here ke ye jo kuch point beech mein hoga, two masses ke beech mein bhi ek point aayega which will be completely stationary, it is not oscillating at all. Sahi, ये चीज हो गई। एक और एग्जांपल है इसी से रिलेटेड कि हमने सेम केस में कि दिस इज अवर सॉल्यूशन, कि हमने अभी तक जो सॉल्यूशन निकाला है वो ये निकाला है। नाउ वी नीड टू फाइंड आउट कि व्हाट आर द इनिशियल कंडीशंस इन दिस पर्टिकुलर केस व्हिच इज गोइंग व्हाट वी वांट टू नाउ फाइंड आउट इज कि जो हमारे पास सिस्टम से सोल्यूशन आया है कि व्हाट इनिशियल कंडीशंस विल एक्साइट ओनली द फर्स्ट मोड एंड व्हाट इनिशियल कंडीशंस विल एक्साइट ओनली द सेकंड मोड, एंड वी एक्चुअली हैव एन आइडिया अबाउट दिस आल्सो। तो हमने ये चीज देख ली कि अगर मैंने एक्स वन और एक्स टू को इक्वल एंड ऑपोजिट सेट किया हुआ है तो मैं सेकेंड मोड में ऑपरेट कर रहा हूं, अगर मैंने इन दोनों को सेम सेट किया हुआ है तो मैं फर्स्ट मोड में ऑपरेट कर रहा हूं। ठीक है, तो दिस वी ऑलरेडी हैव एन आइडिया फ्रॉम हियर, बट वी सी लेट्स सी के वेदर वी कैन फाइंड दिस सेम थिंग आउट यूजिंग द मैथ्स दैट वी हैव डेवलप्ड। तो ये आपका सॉल्यूशन आ गया। अब हम यहां पे पूरी एनिमेशन खराब हो गई, तो एक्स वन वन और एक्स वन टू के हमने मैग्नीट्यूड्स निकाले हैं। अगर मैं ये करना चाह रहा हूं कि only mode 1 mein system operate kare, then the amplitude of mode 2 needs to be zero. Sahi hai, hamare paas jo complete solution hai that is x1 plus x2. To agar main chah raha hu ki x becomes equal to x1, then x2 needs to be zero. This is what we want. x2 zero karne ke liye mujhe x1 2 ko zero karna padega. Dono masses ke liye x1 2 ki term aa rahi hai na, to agar x1 2 zero ho jaye then this x vector will entirely be zero and my solution x of t will become equal to x1 of t. Aur agar mujhe second mode mein operate karna padega, then similarly the first mode needs to be zero, which means x1 1 needs to be zero, and we need to find out the conditions for which this is true, and this is not difficult. Aapke paas x1 1 aur x1 2 ke solutions aa rahe hain. Agar mujhe first mode mein operate karna hai to x1 2 ko zero ke equal put karna hai, और x1 2 को जीरो के इक्वल पुट करने के लिए दिस थिंग नीड्स टू बी जीरो, राइट? फॉर दिस टू बी जीरो टू थिंग्स नीड टू बी मेट, टू कंडीशंस नीड टू बी मेट। देखें आपके पास क्या हो रहा है, आपके पास x1 2 के अंदर देयर आर टू स्क्वेयर्ड टर्म्स हियर, देयर स्क्वेयर्ड टर्म्स, तो ये एक दूसरे को तो कभी भी कैंसिल नहीं कर सकते। इट्स नॉट पॉसिबल कि दिस टर्म 1 कैंसिल्स दिस सेकंड टर्म, बिकॉज बोथ ऑफ देम विल बी पॉजिटिव, दोनों स्क्वेयर हो।
तो व्हाट इज रिक्वायर्ड इज कि बोथ ऑफ देम नीड टू बी इंडिपेंडेंटली जीरो, पहली टर्म भी जीरो होनी चाहिए, दूसरी टर्म भी जीरो होनी चाहिए. पहली टर्म जीरो का मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आपके पास x20 needs to be equal to r1 x10, और दूसरे वाले से आपके पास जो निकल के आएगा वो आएगा x20 dot is equals to r1 x10 dot. This needs to be true. If this is true, then we are good. अगर इनमें से कोई एक कंडीशन भी नहीं मीट हो रही तो वी आर इन ट्रबल, वी विल नॉट गेट एन ऑसिलेशन इन द फर्स्ट नोड. अगर दोनों कंडीशन ट्रू है तो वी गेट द फर्स्ट नोड. सिमिलरली अगर मुझे सेकेंड मोड में ऑपरेट कराना है देन एक्स वन वन नीड्स टू बी जीरो, और उसके लिए अगेन दिस एंड दिस नीड टू बी इंडिपेंडेंटली जीरो. ये दोनों चीजों को इंडिपेंडेंटली जीरो होना पड़ेगा. एंड दिस व्हिच मींस कि एक्स टू ऑफ जीरो विल बी आर टू ऑफ जीरो, आर टू एक्स वन ऑफ जीरो, एंड x20 dot will be r2 x10 dot. सही है, ये आपके पास conditions आ गई to get our required जो कि हमने required initial condition है for exciting a specific mode of vibration. अब this thing is generally true. हमारे specific case में r1 was 1, तो we said r1 equals to 1 and we got this. और सेकेंड मोड के लिए आर टू इज माइनस वन, तो वी गेट अ माइनस साइन हियर. तो जो यहां पे चीजें लिखी हुई है दिस इज ट्रू फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, बट इन जनरल दीज इक्वेशंस आर ट्रू. आर वन और आर टू की कोई भी वैल्यू होगी तो ये आप यहां से उसकी एग्जैक्ट इनिशियल कंडीशन निकाल सकते हैं. इनिशियल कंडीशन कैसी सेट होगी, यू कैन फाइंड दैट आउट. सही है, इट डजंट ऑलवेज नीड टू बी इक्वल, इट इज ओनली इक्वल फॉर द स्पेशल केस दैट वी आर डीलिंग विद राइट नाउ. अगर आर की वैल्यू 0.5 है तो एक्स टू जीरो विल बी इक्वल टू 0.5 एक्स वन जीरो. ठीक है, तो इस चीज का हमने ख्याल करना. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन इन दिस प्लीज फील फ्री टू आस्क. हमने इसके अंदर और क्या देखना है, वी हैव टू You have to actually go and check the examples 5.5 and 5.7. ठीक है, दो examples को देख लीजिएगा. And the final thing I have here is actually अगर मेरे पास damped system होगा उसकी natural frequency कैसे निकाल दूंगे. तो approach is exactly the same. There is nothing special going on. The only thing is कि अब आपके पास complex numbers generate होना शुरू हो जाएंगे तो you can find the roots in a calculator. It's not something which is completely unheard of. बिल्कुल अनहोनी सी चीज हम नहीं करने जा रहे. हमारे पास अगर वन डिग्री फ्रीडम सिस्टम होता तो हम क्या करते थे, हम उसका सोल्यूशन एज्यूम करते थे, सी इज पावर एस टी, इस सोल्यूशन को वापस प्लग इन करते थे. हमारे पास एक कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन फॉर्म होती थी जो पैरेंथेसिस वाली इक्वेशन है, इसके हम रूट्स निकालते थे और जो रूट्स होते थे हमारे पास उनकी हेल्प से वी वर एबल टू फाइंड आउट एस वन एंड एस टू. एस वन और एस टू के अंदर दो टर्म्स होती थी, एक सिग्मा होता था, एक ओमेगा डी होता था. Omega d we knew was omega n into 1 minus zeta square. In that particular case, अब हमारे पास जो omega d है, this they are going to be two omega d's because आपके पास एक s1 आ रहा होगा, एक s2 आ रहा होगा. तो आपके पास दो damped natural frequencies निकल के आएंगे. सही है, omega d1 and omega d2. आपका system damped natural frequency के ऊपर oscillate कर रहा होगा. ठीक है, एक mode जो होगा वो omega d1 के ऊपर होगा, एक mode omega d2 के ऊपर होगा. We are not going to talk about damped system modes because wo, they get very complicated. So usko hum abhi nahi deal kar rahe. So we'll just talk about the natural frequencies and then we'll stop. Sahi? So simple se system le liya. Is system ka humne solution already kiya. So we already know the equations of the system. We humne sabse shuru bhi ki thi. We know this. Isko solve karne ke liye now we are going to assume a solution. We are going to plug the solution back in here. तो हमने करना क्या, हमने इसकी फर्स्ट डेरिवेटिव लेना है. फर्स्ट डेरिवेटिव विल बिकम एस एक्स वन एस एक्स टू ई स्क्वायर एस टी. देन हमने इसका सेकेंड डेरिवेटिव लेना है एस स्क्वायर एक्स वन एस स्क्वायर एक्स टू
तीनों चीजों को अपनी इक्वेशन के अंदर प्लग इन कर देना है फ्रॉम विच वी गेट दिस, ठीक है। तो एस स्क्वायर मल्टीप्लाई हो गया मास के साथ, एस मल्टीप्लाई हो गया डैम्पिंग के साथ, और स्टिफनेस की टर्म एज इट इज आ गई। जो चीज हमने कॉमन लेनी थी वो हमने कॉमन लेके अलग लिख दी है, ठीक है। इसमें भी सेम लॉजिक अप्लाई होगा। इफ आई एम एबल टू टेक द इनवर्स ऑफ दिस एंटायर थिंग, आई कैन टेक दिस टू द अदर साइड एंड आई कैन फाइंड एग्जैक्ट वैल्यूज ऑफ एक्स वन एंड एक्स टू विच विल कम आउट टू बी जीरो जीरो बिकॉज राइट हैंड साइड जीरो है, एंड आई डोंट वॉन्ट दैट। तो वी वॉन्ट टू कैंसिल द पॉजिटिव, रिमूव द पॉसिबिलिटी के सिस्टम का कोई ना कोई इनवर्स निकल सकता हो, एंड टू डू दैट वी सेट द डिटरमिनेंट इक्वल टू जीरो। सही है, फॉर नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन वी सेट द डिटरमिनेंट इक्वल टू जीरो, एंड दिस इज डन सो दैट वी डू नॉट हैव ए इनवर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स का इनवर्स निकले। इनवर्स नहीं तो हमारे पास जो इक्वेशन बन के आ रही है, इक्वेशन इज एस स्क्वायर एम प्लस एस टाइम्स सी प्लस के इक्वल्स टू द डिटरमिनेंट ऑफ दिस थिंग इज इक्वल टू जीरो। तो दिस इज अवर कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन एंड यू कैन यूज दिस इक्वेशन डायरेक्टली, यू डोंट नीड टू रीफॉर्म दिस एवरी सिंगल टाइम। जैसे अनडैम्प्ड के केस में मैंने कहा था ना, आप डायरेक्टली ओमेगा स्क्वायर एम प्लस के का डिटरमिनेंट को जीरो कर दें। This is the undamped system. You can directly use this equation. Similarly, you can directly use this equation. Form your equation like this. So this is your mass matrix. This is your C matrix. And this is your K matrix. And once you have this, just directly write the characteristic equation this one. Directly write this. Usme kuch baar baar usko pure steps se go through karne ki zarurat nahi. We already know that this is the way it gets here. Sahi hai? इस इक्वेशन के जो दो सॉल्यूशंस आएंगे दे विल बी एस इक्वल्स टू सिग्मा प्लस ओमेगा डी आई। एक्चुअली इसके चार सॉल्यूशंस आएंगे एस के, ठीक है, चार सॉल्यूशंस आएंगे, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट पेयर्स होंगे प्लस माइनस के साथ, ठीक है। तो वी हैव सिग्मा वन प्लस ओमेगा डी वन आई, सिग्मा वन माइनस ओमेगा डी वन आई, एंड देन यू विल हैव सिग्मा टू और ओमेगा डी टू के साथ भी आ रहे हो। सही है, व्हाट डू वी नीड टू डू, लेट्स लुक एन एग्जाम्पल। अगर हमारे पास एक सिंपल सा सिस्टम है तो वी नाउ हैव न्यूमेरिकल वैल्यूज बिकॉज आपने काफी कॉम्प्लिकेटेड सा रूट कैलकुलेट करना है, तो इट इज इजियर इफ यू हैव नंबर्स, ठीक है। तो दिस इज आई विल इंश्योर दिस इज वेल कि आपको ऐसी चीज आए जिसमें आप एक्चुअली कुछ सॉल्व कर सकें, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिम्बॉलिक चीज, क्योंकि सिम्बॉलिक चीज आएंगी सॉल्व करने को, बट फॉर्म के जो के हो सके सॉल्व, ठीक है। तो अभी हमने एक सिस्टम किया जिसकी इक्वेशन हमने डायरेक्टली लिख दी है, वी ऑलरेडी नो द इक्वेशन ऑफ द सिस्टम, सो वी नीड टू नाउ सी हाउ द सिस्टम कैन बी सॉल्व। हमें इसमें पता क्या क्या, हमें पता है कि दिस इज द मास मैट्रिक्स, दिस इज द डैम्पिंग मैट्रिक्स, एंड दिस इज द स्टिफनेस मैट्रिक्स, ठीक। सॉल्यूशन जो हम अज्यूम कर रहे हैं इट इज द सेम एक्स वन एक्स टू ई रेज़ टू पावर एस टी। द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज डायरेक्टली रिटन नाउ, हमें वो पूरे स्टेप्स को करने की जरूरत नहीं। तो यू कैन डायरेक्टली से डिटरमिनेंट ऑफ एस स्क्वायर एम प्लस एस टाइम्स सी प्लस के, एंड दिस डिटरमिनेंट इज इक्वल टू जीरो। लग ऑल द मैट्रिसेस इन हियर, यू गेट दिस, यू विल नीड टू सिंप्लीफाई दिस। तो इसको आप डिटरमिनेंट को ओपन कीजिए, after opening you will get an equation in terms of s, ठीक है। तो आपके पास s की equation निकल के आएगी। अब this equation will need to be solved, जो है ना ये power 4 की equation होगी जिसको आपको solve करना पड़ेगा। तो आप इसको solve कीजिए, you will get four solutions, दो दो conjugate pairs में solution निकल के आ रहे हैं, सही है। तो ये जो चीजें निकल के आ रही हैं, दिस इज योर ओमेगा डी, तो दिस इज ओमेगा डी वन एंड दिस इज ओमेगा डी टू, सही है। तो आपके पास दो नेचुरल फ्रीक्वेंसीज जो थी वो सिस्टम की आ गई। आई हैव वन मोर एग्जांपल ऑफ दिस बिफोर आई एंड दिस लेक्चर, ठीक है। एक एग्जांपल और करेंगे एंड वी ट्राई टू सॉल्व दैट थिंग बाय हैंड, वी स्टिल हैव टाइम, ठीक है, अभी हमारे पास टाइम है। तो
एग्जाम्पल जो हमारे पास है इट इज दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, इसकी हमने इक्वेशन लिखनी है, इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी मोडशिप निकालनी है और इनिशियल कंडीशन चेक करनी है, मोड वन और मोड टू को एक्साइट करेंगे. तो एसेंशियली व्हाट एवर वी हैव स्टडीड वी विल रिपीट दिस फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल. सही है. सिस्टम क्या है? सो देर इज फिक्स बार जिससे मास लगा हुआ है. दिस इज नॉट अ पेंडुलम, वी आर गोइंग टू अज्यूम दैट दिस थिंग इज हैपनिंग इन अ हॉरिजॉन्टल प्लेन. ठीक है, तो आई फेल टू राइट दैट हियर, बट वी आर गोइंग टू अज्यूम दैट दिस थिंग इज इन अ हॉरिजॉन्टल प्लेन. तो आपके पास ये पेंडुलम वाला बिहेवियर नहीं आ रहा है, जस्ट अ बार जिससे मास लगा हुआ है, दो स्टिफनेसेस हैं. तो ग्रेविटी इज परपेंडिकुलर टू दिस प्लेन. ठीक है, तो लेट्स अज्यूम कि आपकी जो स्क्रीन है उसके इन टू द स्क्रीन आपकी ग्रेविटी एक्ट कर रही है, तो ग्रेविटी डजंट प्ले अ रोल हियर. ठीक. तो असेंशियली हमारे पास दो स्टिफनेसेस हैं के, दो मासेस हैं एम, एंड वी हैव टू सॉल्व दिस सिस्टम. ठीक है, तो सिंस वी हैव 5 मिनट्स लेफ्ट इन दिस सेशन, तो लेट्स रीजॉइन ताकि हम एक गो में इस चीज को कंप्लीट कर सके. तो आई एम गोइंग टू एंड दिस सेशन एंड प्लीज रीजॉइन सो दैट वी कैन रीस्टार्ट एंड कंप्लीट दिस प्रॉब्लम in one go. Thank you. Okay, so what I'm going to do is I'm going to use the principle of virtual work to find the equations of the system. Okay, although it's not really necessary, but let's try and do that. And we are going to do one more thing is that just to make it something that I'll need to actually do that in with a different color excuses. We are going to assume that our actual degrees of freedom are x and theta. Okay, and we can have a displacement here because हमें k के लिए displacement चाहिए होगी, तो we are going to call this thing as x2. ठीक हो गया. But the final equation that we want to actually form is in terms of x and theta. ठीक है. सो अगर मैं इस सिस्टम को सॉल्व करना चाह रहा हूं, फर्स्ट थिंग आई नीड टू डू, आई नीड टू राइट द इक्वेशंस ऑफ मोशन ऑफ द सिस्टम. और हमारे हमें लिखना पड़ेगा दैट फॉर टू द टू मासेस. तो अगर हम इसको इस वाले को लेट्स कॉल दिस वन, इनफैक्ट आई लेट टू अगेन यूज अ डिफरेंट कलर बिकॉज दिस इज अवर मास वन एंड दिस इज अवर मास टू. तो अगर हम मास वन के लिए बात कर रहे हैं, वन के लिए बात कर रहे हैं, तो वी हैव दिस इज मास. ठीक है, इस पे क्या क्या फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं? तो वी हैव स्प्रिंग फोर्स. ठीक है, तो स्प्रिंग फोर्स का हमें कोई ना कोई मैग्नीट्यूड डिफाइन करना पड़ेगा. दैट विल डिपेंड ऑन कि हम एक्स और एक्स टू में से किसको बड़ा ले रहे हैं. तो आई एम जस्ट गोइंग टू राइट इट लाइक दिस. आई एम गोइंग टू अज्यूम कि मेरे पास एक्स टू की ये डायरेक्शन है and the force is acting in the opposite direction to this, and therefore it is going to be x2 minus x. There's also going to be some tension in this bar. I'm going to just call that t, because main mass ki cheez dekh raha tha, so I'm going to call that t. We'll see that this doesn't really play a role. Theek hai, aisa koi role nahi hai. And from there on out we can actually write the equation, but we need one more force, which is the inertial force. So this mx2 double dot. ठीक है, तो हम अगर इसकी वर्चुअल वर्क की इक्वेशन लिख रहे होंगे, तो इक्वेशन विल कम आउट टू बी माइनस एम एक्स टू डबल डॉट डेल्टा एक्स टू माइनस के एक्स टू माइनस एक्स डेल्टा एक्स टू प्लस टी टाइम्स जीरो, बिकॉज टी और एक्स टू आर इन परपेंडिकुलर डायरेक्शन, तो टी डजंट रियली कम इन टू प्ले व्हेन आई एम राइटिंग द वर्चुअल वर्क. ठीक है, तो नेक्स्ट अप, सिंस आवर डिग्री ऑफ फ्रीडम इज एक्चुअली थीटा, वी नीड टू रिप्लेस थीटा इन टर्म्स ऑफ एक्स टू. सो वी नो दैट एक्स टू इज इक्वल्स टू थीटा टाइम्स एल. ठीक है, तो वी हैव एक्स टू इक्वल्स टू थीटा टाइम्स एल, एंड तो एक्स टू डबल डॉट कैन बी रिटन एंड डेल्टा एक्स टू कैन ऑल्सो बी रिटन. तो वील जस्ट डू दैट. तो वील से के माइनस एम एल theta double dot and L delta theta minus K theta L minus X and L delta theta equals to zero. I can remove delta theta from the system, so I can remove these two terms
एंड आई कैन एंड अप विद माय इक्वेशन, ठीक है? तो माय इक्वेशन विल कम आउट टू बी एम एल स्क्वेयर थीटा डबल डॉट एंड आई हैव प्लस के एल स्क्वेयर थीटा माइनस के एल एक्स इक्वल टू जीरो. सो दिस इज माई इक्वेशन नंबर वन, ठीक है? सेम थिंग आई कैन डू फॉर द सेकेंड इक्वेशन एंड फॉर द सेकेंड मास. सेकेंड मास के लिए मेरे पास क्या क्या हो रहा है? मेरे पास दो, सबसे पहले मेरे पास जो डिस्प्लेसमेंट है दैट इज एक्स. आई हैव अ फोर्स ऑफ कोर्स फ्रॉम द राइट स्प्रिंग. जो राइट स्प्रिंग है मेरा, उससे जो फोर्स आ रही है दैट इज सिंपली के एक्स, राइट? बिकॉज और एक एंड फिक्स है. जो दूसरी तरफ जो स्प्रिंग दोनों तरफ से मूव कर रहा है, द स्प्रिंग दैट इज इन द मिडल, दिस स्प्रिंग हियर, इसकी जो अगेन मैंने फोर्स ऊपर के एक्स टू माइनस एक्स ली हुई थी, आई कैन, आई एम फ्री टू चेंज द मैग्नीट्यूड फ्रॉम मास टू मास. तो इफ आई जस्ट टेक अगेन दिस टू बी ऑपोजिट एंड आई से के एक्स माइनस एक्स टू, दिस डजंट रियली चेंज एनीथिंग. तो आई जस्ट टेक इट ऑपोजिट ऑन एवरी मास और उसमें उस मास के डिग्री फ्रीडम में से दूसरी वाले में माइनस करा, दैट्स इट. ये वाली चीज हो गई. प्लस नाउ आई ऑल्सो हैव टू टेक द एम एक्स डबल डॉट टर्म हियर, ठीक हो गया? ये भी हो गया. दीज आर द थ्री फोर्सेज एक्टिंग ऑन द सिस्टम. सो आई कैन गो हेड एंड राइट द इक्वेशन ऑफ दिस सिस्टम. सो इट विल बी माइनस एम एक्स डबल डॉट डेल्टा एक्स माइनस के एक्स डेल्टा एक्स माइनस के एक्स माइनस एक्स टू डेल्टा एक्स इक्वल्स टू जीरो. डेल्टा एक्स गोज अवे फ्रॉम दिस इक्वेशन. सब डेल्टा एक्स की टर्म्स आई थी. आई कैन जस्ट रिमूव डेल्टा एक्स फ्रॉम दिस इक्वेशन एंड आई एंड अप विद एम एक्स डबल डॉट. नाउ एक के एक्स यहां से आ रहा है, एक के एक्स यहां से आ रहा है, तो वट आई एंड अप विद इज एक्चुअली टू के एक्स एंड वी हैव ए. सिंस आई एम चेंजिंग द साइन टू प्लस प्लस प्लस, तो ये वाला अंदर वाला माइनस साइन जो है, मैं जो तीनों टर्म्स के जो माइनस साइन है, माइनस एम माइनस के एंड दिस माइनस के, मैंने तीनों को प्लस में चेंज कर दिया, तो द माइनस साइन इनसाइड द पैरेंथेसिस इज गोइंग टू बी रिटेन्ड, सही है ना? तो एक्स टू क्या होता है? एक्स टू इज एक्चुअली एल थीटा, ठीक है? तो आई एम गोइंग टू गेट अ टर्म हियर व्हिच इज माइनस के एल थीटा एंड दिस थिंग इज इक्वल टू जीरो. तो आई हैव दीज टू इक्वेशंस, ठीक है? अब आई कैन राइट दिस इक्वेशंस इन मैट्रिक्स फॉर्म. ठीक है, मैट्रिक्स फॉर्म में इक्वेशंस को लिख सकता हूं. कौन सी दो इक्वेशंस हैं मेरे पास? इक्वेशंस वन एंड टू, दीज टू इक्वेशंस. और इफ आई राइट दिस इक्वेशन इन मैट्रिक्स फॉर्म आई गेट दिस. तो मेरे पास कोई ना कोई मास की टर्म्स आ रही होंगी. उसके बाद आई हैव let's write in terms of x and x first and theta then. X and theta. So I'm going to write equation 2 first and then equation 1. Taki mere paas diagonal sahi ban. Then I have some stiffness term here and then I have x and theta. Sorry, this is double dot here. And this thing is equal to 0. Sahi ho gaya. तो जो दूसरी इक्वेशन के अंदर x का जो कोफिशियंट दैट इज m, थीटा डबल डॉट का कोई कोफिशियंट नहीं है. पहली इक्वेशन के अंदर x डबल डॉट का कोई कोफिशियंट नहीं है और थीटा डबल डॉट का एम एल स्क्वायर है. फिर अगर हम स्टिफनेस में आ जाए, इक्वेशन नंबर 2 में स्टिफनेस x के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है? 2k. थीटा के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है? माइनस के एल. पहली इक्वेशन में x के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है? माइनस के एल. और थीटा के साथ के एल स्क्वायर, तो इट्स माइनस के एल एंड के एल स्क्वायर. सो दिस आर माई, दिस इज माई मैट्रिक्स इक्वेशन. तो दिस इज एसेंशियली व्हाट आई हैव रिटन. व्हाट आई हैव रिटन इज मेरे पास मास टाइम्स डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, एक्स और थीटा का डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का मैंने स्मॉल एक्स रख दिया, प्लस के टाइम्स x. Let me just put this here, the vector, and this thing is equals to 0.
Now what I can do is I can write a characteristic equation. So the characteristic equation is determinant of minus omega square times m plus k equals to zero. Sorry, determinant is equals to zero. I can plug in the values of m and k in this. और जब मैं m और k की values plug in करूँगा, तो this changes to determinant of बल्कि इसको इस तरीके से लिख देते हैं minus omega square m. इससे omega square multiply हुआ mass की term. इससे omega square multiply होगा, इससे भी omega square multiply होगा minus omega square m plus 2k, right? और सेकेंड टर्म मास के उसमें से कुछ भी नहीं आ रही और स्टिफनेस में से माइनस के एल आ रहा है. सिमिलरली सेकेंड इक्वेशन में पहली टर्म मास में नहीं है, स्टिफनेस में के एल है और सेकेंड टर्म में एम एल स्क्वेयर आ रहा है मास से, तो दैट मल्टीप्लाइज विद माइनस ओमेगा स्क्वेयर, तो इट बिकम्स माइनस ओमेगा स्क्वेयर एम एल और फिर स्टिफनेस से आ रहा है प्लस के एल स्क्वेयर. एंड दिस थिंग इज, इसका जो डिटर्मिनेट है दिस थिंग इज इक्वल टू जीरो. And I can just write this form directly. तो मैं इसको लिख देता हूँ, multiply करके पहले लिखते हैं, फिर देखते हैं क्या आंसर आएगा. तो this will be minus omega square m plus 2k multiplied by minus omega square m l plus k l square minus, दो दफा minus आ रहा है तो it will become plus, तो k l square equals to zero. ठीक है. If I open this up, I'm going to skip a step and you can check this thing. So this is omega square, omega power 4 ho jayegi, minus 3m k omega square plus k square. So I'm skipping a step here and you need to check this thing. Maine isko multiply karke open kiya tha and isme se l square ki terms ko maine l square ki sab mein aa raha tha to l square maine remove kara diya. Theek hai? So I've done that, to please go and check this thing. Ye wali cheez ho gayi. To ab now what I can do is I can actually solve for the solution of this equation. So I'm going to assume that my assume x equals to omega square and then x ka jo solution aa raha hai that's minus b plus minus under root b square minus 4ac divided by 2a and I can do that. This is omega square. ठीक है, तो मैं quadratic equation solve कर रहा हूँ in x and that comes out to be minus b. तो b is minus 3mk, तो this becomes plus 3mk and plus minus under root b square is 9m square k square minus 4ac, तो 4 m square k square, a is m square and c is k square divided by 2a, so 2a is 2 times m square. Sahi ho gaya? Ab this actually, if you see, this is actually not that complicated. Theek hai, to hum isko easily jo hai wo extend kar sakte hain. So what I'm going to do is I'm going to take m square k square common from the square root, take it outside. That helps me in solving this thing. So this becomes mk comes here, 3 plus minus under root 5, 9 minus 4 is 5, divided by 2m square. So this cancels like this and we end up with 3 plus minus under root 5 divided by 2 times k upon m. ठीक है, तो we see that again there is a factor of k upon m coming and there is some number multiplying with it. तो आपके पास जो दो ओमेगा बन के आ रहे होंगे, that would first of all let us write the omega 1 square and omega 2 square. तो omega 1 square जो बन के आ रहा है that is 0.382 k upon m. And omega 2 square jo ban ke aa raha, that is 2.618 k upon m, right? Ab ye main cheez likh raha hu, of course ye maine
एग्जैक्ट सॉल्यूशन निकाल के रखा दैट इज व्हाई आई एम राइटिंग डायरेक्टली यू नीड टू गो एंड चेक दिस थिंग इसका मैं रूट ले लूंगा ऑफ कोर्स आई विल रिटेन ओनली द पॉजिटिव रूट बिकॉज ओमेगा कैन नॉट बी नेगेटिव जो मैंने इसका रूट लिया तो आई गेट ओमेगा वन ओमेगा इज 618 के अपॉन एम अंडर रूट एंड ओमेगा टू इज इक्वल टू 1.618 अंडर रूट के अपॉन एम नाउ अगेन जस्ट असाइड जस्ट गो एंड सर्च फॉर दिस नंबर 0.618 एंड 1.618 जस्ट गो एंड सर्च इफ यू कैन फाइंड आउट व्हाट दिस नंबर इज दिस इज एन वेरी इंटरेस्टिंग नंबर दिस इज सिमिलर टू व्हाट पाई इज ठीक है पाई इज सच ए इंपॉर्टेंट नंबर दिस रेशियो इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है it has a very big name ठीक है this is known as the God's ratio ठीक है just go and search for it ठीक है क्या होता है कहाँ कहाँ यूज हो रहा है दिस इज यूज्ड अ लॉट इन आर्किटेक्चर एंड स्टफ ठीक है जस्ट गो सर्च 0.618 एंड 1.618 इंटरेस्टिंगली एक दूसरे के इनवर्स भी तो इफ यू टेक द इनवर्स ऑफ 1.618 यू गेट 0.618 0.618 के इनवर्स लेंगे यू गेट 1.618 तो जस्ट गो सर्च ओके तो अब हमें क्या करना है अब हमारा अगला काम इस पॉइंट पे जो होता है कि वी हैव फाउंड आउट ओमेगा 1 एंड ओमेगा 2 नेक्स्ट स्टेप व्हाट वी नीड टू डू इज वी नीड टू फाइंड आउट R1 एंड R2 ठीक है तो हमारे पास जो इक्वेशंस थी जो हमारे पास इक्वेशन बन के आ रही थी ये वाली इक्वेशन हमारे पास जो बन रही थी इस इक्वेशन से वी नीड टू फाइंड आउट व्हाट इज R1 एंड R2 सही तो हम करेंगे क्या हमारे पास जो इक्वेशन थी माइनस एम ओमेगा स्क्वायर प्लस 2k माइनस के एल माइनस के एल माइनस एम एल स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर प्लस के एल स्क्वायर दिस मल्टीप्लाइड विद एक्स एंड थीटा एंड दिस वाज इक्वल्स टू जीरो नाउ फॉर ओमेगा इक्वल्स टू ओमेगा वन वी नाउ हैव एन वैल्यू फॉर ओमेगा वन आई कैन प्लग इन ओमेगा वन हियर एंड आई कैन फाइंड आउट द रेशियो between x and theta ठीक है तो R1 is equals to अच्छा इसको usually what we do हम अगर capital X लिख रहे हैं तो हम इसको capital theta लिखते हैं capital theta normally इस तरीके से बना लिया जाता है तो let us write it like this capital theta in the first mode divided by capital X in the first mode and this thing is equal to माइनस एम ओमेगा वन स्क्वायर प्लस टू के डिवाइडेड बाय के एल ठीक हो गया एंड दिस थिंग कम्स आउट टू बी व्हाट लेट मी जस्ट चेक माय वैल्यू व्हाट दिस कम्स आउट ओके दिस कम्स आउट टू बी 1.618 डिवाइडेड बाय एल ठीक है तो मेरे पास जो वेक्टर बन के आ रहे हैं ना फर्स्ट नोड का जो वेक्टर बन के आ रहा है दैट इज एक्स वन तो मैं थीटा को निकाल रहा हूं इन टर्म्स ऑफ एक्स एंड 1.618 अपॉन एल टाइम्स एक्स वन एंड फॉर ओमेगा इक्वल्स टू ओमेगा टू आई विल फाइंड सम आर टू रेशियो सेम ही रहेगा ओमेगा वन की जगह ओमेगा टू आ जाएगा तो वंस यू फाइंड आर द रेशियो फॉर आर यू जस्ट नीड टू रिप्लेस ओमेगा वन एंड ओमेगा टू एंड फाइंड आउट आर वन एंड आर टू ठीक है तो इफ आई डू दिस देन आर टू कम्स आउट टू बी माइनस 0.618 डिवाइडेड बाय एल एंड दिस इंप्लाइज दैट माय सेकंड मोड आई रियलाइज कि मैं यहां पे वेरिएबल एक्स एम्पलीट्यूड भी एक्स कह रहा हूँ मोड शेप भी कैपिटल एक्स कह रहा हूँ बट इट्स फाइन ठीक है दिस आउटसाइड ये जो लिख रहा हूँ ये मोड शेप को शो कर रहा है तो दिस इज मोड वन एंड दिस इज मोड टू ठीक तो जो मोड टू मेरे पास निकल के आया दैट इज एक्स टू एंड माइनस 0.618 अपॉन एल एक्स टू एंड द सोल्यूशन दैट विल द फाइनल सोल्यूशन इज वॉट द फाइनल सोल्यूशन इज कि वी हैव
टू सॉल्यूशंस एक्स वन एंड एक्स टू, दो मोड्स के सॉल्यूशन है उनका सम होगा, जो फाइनल सॉल्यूशन है दैट इज इक्वल्स टू द फर्स्ट मोड सॉल्यूशन विच इज एक्स वन 1.618 अपॉन एल एक्स वन मल्टीप्लाइड बाय कॉस ओमेगा वन टी प्लस फाइव वन प्लस द सेकेंड मोड सॉल्यूशन विच इज कैपिटल एक्स टू डिवाइड बाय माइनस 0.618 अपॉन एल कैपिटल एक्स टू मल्टीप्लाइड बाय कॉस ओमेगा टू टी प्लस फाइव टू. ठीक है, ये दोनों मोड के सॉल्यूशन. अब इसमें हमारे पास अभी भी कैपिटल एक्स वन और कैपिटल एक्स टू एंड फाइव वन एंड फाइव टू आर अननोन विच नीड टू बी डिटरमिन्ड यूजिंग द इनिशियल कंडीशंस. ठीक हो गया, वी नीड टू फाइंड दिस आउट यूजिंग द इनिशियल कंडीशंस. बट कैन वी फाइंड आउट व्हाट आर द रिलेशनशिप्स इन इफ आई वॉन्ट टू एक्साइट अ स्पेसिफिक मोड. तो टू एक्साइट a specific mode we can still find out the initial conditions. Okay, we can still find this out, the initial conditions can be found out as follows. So this tarike se hum karenge to hame sabse pehle let me just go and revisit the slide for you ki humne kya kiya tha. To I come here. So we have x11 and we have x12. We said कि हमारे पास जो दो squared terms हैं, ये दोनों individually zero होनी चाहिए. हाँ, तो अगर मुझे मोड वन को excite कराना है तो x12 zero होनी चाहिए. इसका मतलब है कि जो ये वाली term है this needs to be zero and this needs to be zero. Both of them need to be zero independently. ठीक है, तो सेम काम हम यहां पे कर सकते हैं. तो फॉर फॉर वाइब्रेशन इन मोड वन ठीक है, तो आपका जो x2 वेक्टर है दिस नीड्स टू बी जीरो. ठीक है, और हमने x2 का सॉल्यूशन हमें पता है क्या होता है. तो x2 का जो सॉल्यूशन होता है x व्हिच मींस बेसिकली कि x2 नीड्स टू बी जीरो बिकॉज थीटा 2 इज इक्वल्स टू 0.618 अपॉन l इनटू x2. ठीक है, तो अगर मैं x2 को जीरो कर दूंगा तो दैट विल बी ट्रू. x2 को जीरो करने के लिए वी नो दैट आपके पास R1 x10 plus x20 जीरो होना चाहिए और R1 x10 dot equals to x20 dot होना चाहिए. This needs to be true. ठीक है, तो ये वाली चीज को हमने देखना है, इस चीज को आपको अपने जो है ना उसके अंदर प्लग इन करना पड़ेगा. तो दिस विल डू इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है, इसको अभी हम रोक देते हैं, इसको हम अगली क्लास में करेंगे. ऑलरेडी हमारा टाइम खत्म हो गया, तो लेट अस स्टॉप हियर एंड इन द नेक्स्ट क्लास विल फिनिश दिस स्मॉल पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम इज दैट. तो विल फिनिश इट देन और इंशाल्लाह फिर फोर्स वाइब्रेशन का टॉपिक हम शुरू करेंगे एंड विल ट्राई टू फिनिश दैट एज वेल. ठीक है, तो लेट्स स्टॉप हियर. बी प्रिपेयर्ड फॉर अ क्विज. तो आई एम प्लानिंग टू टेक अ क्विज एट द एंड ऑफ दिस वीक. ठीक है, तो विल डिसाइड ऑन अ टाइम. थर्सडे को नहीं करेंगे या तो फ्राइडे को किसी टाइम पे कर लेंगे. ठीक है, तो विल डू अ क्विज देन फ्रॉम द टॉपिक्स ऑफ हार्मोनिक एक्साइटेशन एंड बेस एक्साइटेशन एंड मास अनबैलेंस. जो तीन टॉपिक है ना आपके, उन तीन टॉपिक में से करेंगे टॉपिक्स 10, 11 एंड 12. सही, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर अ क्विज देन. And right now, if you have any question, ask. Otherwise, we are done. ठीक है, कोई question पूछ लीजिए. Otherwise, we are finished with this lecture. Nothing? No, sir. Thank you. Okay, ठीक हो गया. Then let's end this lecture, inshallah, and we'll see you in Thursday's class. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.